नमस्ते, संगीता होम मेकर में आपका स्वागत है। मैं आज बताने जा रही हूँ घरेलू नुस्खे। इसके लिए हमें हल्दी, चीनी और 1 गिलास गुनगुना पानी लेके रखना है, क्योंकि आप देखिए खांसी से आप बहुत परेशान हो गए हैं। आप डॉक्टर के पास जाते जाते बहुत आजकल हर घर में खांसी जुकाम का बीमारी फैला हुआ है। इसलिए अगर ये नुस्खा आप अपनाइएगा तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। देख के आप तंग हो जाइएगा कि और गैस चलाइए और गर्म पानी कीजिए गुनगुना और गिलास में डालिए। गुनगुना हो गया तो इस तरह 1 गिलास गुनगुना पानी ले लीजिए और इसमें 1 चम्मच चीनी डालिए और आधा चम्मच हल्दी। 1 चम्मच चीनी डालिए और आधा चम्मच हल्दी। ये बड़ा आदमी के लिए है, अगर छोटा बच्चा को आप दे रहे हैं तो बिल्कुल आधा कर दीजिए और 3 दिन तक ज़रूर दीजिए, 3 बार। आप देखिए दवा छोड़ के कि आपका खांसी एकदम बिल्कुल ठीक हो जाएगा। आप देख के तंग हो जाएंगे कि ये पहले हमने क्यों नहीं किया। अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और कमेंट में लिख के भेजिए कि आपको कैसा हो।